सो गुड मॉर्निंग स्टूडेंट्स, आई एम प्रोफेसर पी बी इंगड़े एंड टुडे वी हैव टू कंडक्ट द लेक्चर नंबर 25. सो राइट डाउन द हेडिंग लेक्चर नंबर 25. ओके एंड व्हाट इज टुडेज टॉक मीन्स टुडेज टॉपिक. द टुडेज टॉपिक इज the expression of a torque, means what is the derivation of a torque in terms of moment of inertia. So this is our today's titles. Okay, so write down these titles. What is torque in terms of moment of inertia? Yes or no? Yes. This is our today's title, torque in terms of moment of inertia. So we know the definition of the torque, boys. What is the definition? I just understand here torque. Suppose this is the one rod which is fixed here. Okay, what is this distance? Suppose this distance will be d. Okay, then you apply the force here. This F force is applied, right? So when you force is apply, what happen? This rod is rotate like that. The rod is rotate like that. So what is here? There is a rotations of a rod. I give the one example. If you consider this rod and this rod is fixed at this end, okay, what is the distance d, and you apply the force. Main jaisa yahan pe force apply karunga, ye rod ghumne lag jayega, barabar hai. Ab ye rod ghumne lag jayega matlab isko ghumane ke liye mujhe kiski zarurat hai, force ki, aur yahan se ye distance hai mere paas mein d. To isi ko kya kehte hai bachcho? Torque kehte hai. Means what is the definition of the torque? Torque is nothing but what is the force into this perpendicular distance. It is called as the torque. And what is the angle? Sine theta. And what is the theta? It should be 90 degree. Okay. So this is the simple definition of the torque: force into displacement or perpendicular distance from this fixed ends. Nothing but the torque. मतलब कोई भी चीज़ अपने को गोल घुमाने के लिए, कौन सी भी चीज़ हो अपने पास में, वॉट एवर्स, जैसा अपने पास में सीलिंग फैन है, उसको घुमाने के लिए किसकी आवश्यकता है अपने को? टॉर्क की. अपने पास में फोर व्हीलर है, उसका इंजन घुमाने के लिए अपने पास में किसी की आवश्यकता है? टॉर्क की. मीन्स फॉर एवरी रोटेटिंग बॉडीज देर इज अ रिक्वायर्ड द टॉर्क फॉर देयर रोटेशन पर्पज. यस और नो? यस. And this we have to discuss in terms of moment of inertia. What is the torque? Okay, so let's see here. This is the one derivations in unit number 1. What is rotational dynamics? So see here, boys. So let consider the any shape of the body. Any shape of a rigid body. Suppose this is the figure. Rigid body. Right? Of any shape. Then what is here? We have to draw the perpendicular on this body. Suppose this is center O. Draw this perpendicular. This is the axis. This is the axis of a body. Yes or no? Yes. So अब मैंने ये बॉडी कंसिडर कर ली. जो बॉडी कैसी है बच्चों अपने पास में? रिजिड है. ओके, ये इसका एक्सिस है. ये एक्सिस के अराउंड में बॉडी रोटेट हो रही है. यस और नो? यस. मीन्स लाइक दैट. ये बॉडी का एक्सिस है और ऐसी बॉडी रोटेट हो रही है, बराबर है. अब इसके ऊपर लगने वाला टॉर्क कितना रहेगा, ये डेरिवेशन अपने को सॉल्व करना है. ओके, सो सी हियर.
अब मैंने अज्यूम कर लिया कि बॉडी जो है वो कांस्टेंट एंगुलर ओमेगा से घूम रही है. सो सपोज दिस इज द ओमेगा मीन्स कांस्टेंट एंगुलर वेलोसिटी. यस और नो? यस. कांस्टेंट एंगुलर वेलोसिटी से घूमेंगी. अगर कांस्टेंट एंगुलर वेलोसिटी से अगर घूमेंगी तो मुझे बताइए उसके पास में एक्सेलरेशन होगा क्या? फिर बताइए मुझे, देर इज एक्सेलरेशन रेट ऑफ चेंज ऑफ एंगुलर वेलोसिटी विथ रिस्पेक्ट टू टाइम, इट इज कॉल्ड एज द एंगुलर एक्सेलरेशन. अब ये कांस्टेंट एंगुलर वेलोसिटी से घूम रही, मतलब इनिशियल इसका एंगुलर वेलोसिटी क्या था? जीरो. बाद में बढ़कर क्या हो गया? फिर ओमेगा. तो ओमेगा ही चेंज फ्रॉम जीरो टू ओमेगा, जीरो टू ओमेगा चेंज हो गया, मतलब इसके पास में फिर क्या आ गया? अल्फा भी आ गया. अल्फा हो गया इसका एंगुलर एक्सेलरेशन ऑफ अ बॉडी, जो भी कैसा रहेगा? कांस्टेंट रहेगा. यस और नो? यस. ओमेगा कब कांस्टेंट है? जब वो घूमने लग जाएंगी. लेकिन घूमने के पहले उसके पास में ओमेगा कितना था? जीरो. इसके पास में ओमेगा क्या है? जीरो. जब मैं इसके ऊपर फोर्स लगाऊँ तब ये घूमेगा, ठीक है? मतलब ओमेगा चेंज हो गया जीरो से तो ओमेगा तक, मतलब वहाँ पे क्या आ गया बच्चों? अल्फा आ गया. रेट ऑफ चेंज ऑफ एंगुलर वेलोसिटी विद रिस्पेक्ट टू टाइम नथिंग बट द एंगुलर एक्सेलरेशन. ओके, तो अल्फा जो है ये एंगुलर एक्सेलरेशन हो गया ये रिजिड बॉडी का. ओके, ओमेगा जो होगी इसकी एंगुलर वेलोसिटी हो गई. अब इधर देखिए, अब ये जो बॉडी है इसके अंदर कितने पार्टिकल है? यन नंबर ऑफ पार्टिकल्स है. सबका मास भी कैसा हो जाएगा? यम वन यम टू यम थ्री लाइक दैट्स. दिस इज द मास ऑफ द पार्टिकल्स. ओके, सो हियर आई एम राइट डाउन, लेट यन नंबर ऑफ मासेस ऑफ पार्टिकल्स इन अ रिजिड बॉडी, इन अ रिजिड बॉडी हैविंग मासेस. व्हाट इज द मासेस? हैविंग मासेस यम वन कॉमा यम टू कॉमा यम थ्री एंड यमएन. ओके, अब मैंने एक मास कंसिडर किया बच्चों यहाँ पे यम वन, दूसरा मैंने कंसिडर किया यहाँ पे यम टू, तीसरा मैंने कंसिडर किया यहाँ पे यम थ्री, और एक मैंने यहाँ पे कंसिडर किया सपोज ये फाइनल मेरा यम एन. बराबर है, यम और यम टू यम एन मासेस है. यहाँ से इसका ये रेडियल डिस्टेंस कितना रहेगा? आर वन. ये मासेस यम वन एंड यम एन एंड सिचुएटेड एट अ डिस्टेंस ऑफ व्हाट इज आर वन फ्रॉम द सेंटर ऑफ एक्सिस ऑफ रोटेशंस. ये कितना होगा बच्चों? आर टू पे. ये कितना दूर होगा यहाँ से? आर थ्री पे. और ये कितना दूर हो जाएगा यहाँ से बच्चों? आर एन पे. कहाँ से? सेंटर ऑफ एक्सिस से. यम वन यम टू यम एन सिचुएटेड फ्रॉम द एक्सिस ऑफ रोटेशन आर वन आर टू आर थ्री एंड आर एन रिस्पेक्टिवली. बराबर है. अब ये जो बॉडी जब बॉडी घूम रही तो इसका एंगुलर एक्सेलरेशन कैसा है? कांस्टेंट है. उसके बाद में ये जो एक्सिस दिख रही है आपको बच्चों, ये एक्सिस ये बॉडी को कैसी है? परपेंडिकुलर है. मीट इज द एक्सिस इज परपेंडिकुलर टू द प्लेन ऑफ द पेपर्स. ओके, मीन दिस इज मेक अ 90 डिग्री विद दिस रिजिड बॉडी. ओके, अब जब ये बॉडी घूम रही तो मास यम वन पे क्या लग रहा है? एक फोर्स लग रहा, राइट? तो यहाँ पे एक फोर्स लग गया. द फोर्स इज एक्टिंग हियर दैट इज यफ वन. यहाँ पे कितना फोर्स एक्ट होगा बच्चों? यफ टू. उसके बाद में यहाँ पे कितना एक्ट होगा बच्चों? यफ थ्री. बराबर है. और यहाँ पे कितना एक्ट हो जाएगा? यफ एन. मतलब जब ये बॉडी घूमेंगी तो इसको घुमाने के लिए क्या लग रहा है? फोर्स. अभी अभी मैंने एग्जाम्पल दिया था आपको, अगर ऐसा रॉड है ये फिक्स है, इसको घुमाने के लिए अपने को यहाँ पे क्या लगेगा? फोर्स लगेगा, राइट?
जब फोर्स लगेगा एक परपेंडिकुलर डिस्टेंस पे फॉर्म फिक्स सेंटर, तभी अपने को क्या मिलता है बच्चों, टॉर्क मिलता है, राइट। तो अभी जब इसको मैं फोर्स लगाऊंगा तो ये पूरी बॉडी क्या हो जाएंगी, गोल गोल घूमेंगी अबाउट इट्स ओन एक्सिस, दिस इज कॉल्ड एज द रोटेशनल मोशंस, यस आर नो, यस, उसी को अपन रोटेशनल मोशन कहते हैं। सो हियर लेट्स वी ऑब्जर्व, वी ड्रॉ ऑल द पैरामीटर, दिस वन दिस वन दिस वन लाइक दैट्स, ओके। सो हियर व्हेन द मास m1 इज रोटेट्स फ्रॉम अ विच डिस्टेंस, फ्रॉम अ डिस्टेंस r1 फ्रॉम द एक्सिस ऑफ रोटेशन, एंड हाउ मच फोर्स इज एक्टिंग देयर f1, तो फिर मुझे बताइए बाय न्यूटन्स लॉ, बाय द न्यूटन्स सेकंड लॉ, बाय न्यूटन्स सेकंड लॉ, व्हाट इज द न्यूटन सेकंड लॉ, फोर्स इज इक्वल टू मास इनटू एक्सेलरेशन। तो फिर मास m1 के लिए, फॉर मास m1 के लिए क्या लग जाएगा, f1 इज इक्वल टू m1 एक्सेलरेशन इसके लग गया a1, ओके। अब बच्चों मेरा पहला लेक्चर आप देखिए, पहले प्रीवियस वीडियो, उसके अंदर मैंने एक डेरिवेशन प्रूव किया था, द रिलेशनशिप बिटवीन द एंगुलर एक्सेलरेशन एंड लीनियर एक्सेलरेशन। तो वो रिलेशन क्या था बताइए मुझे, वी नो क्या पता है अपने को, द रिलेशनशिप बिटवीन एक्सेलरेशन एंड व्हाट इज एंगुलर एक्सेलरेशन, वी नो दैट रिलेशंस, ए इज इक्वल टू आर इन टू अल्फा, जो अपन ने ऑलरेडी प्रूव किया इन अवर प्रीवियस लेक्चर्स, ओके। सो दो स्टूडेंट्स हु वॉन्ट टू वॉच दिस डेरिवेशन, तो सॉ माय प्रीवियस वीडियोज, ओके। सो वी नो दिस रिलेशन ए इज इक्वल टू आर इन टू अल्फा, तो यहाँ पे फिर ये इक्वेशन क्या मॉडिफाई हो जाएगा फॉर मास m1 के लिए, f1 m1 इंटू a1 के जगह आएगा r1 इंटू अल्फा, अल्फा क्या है यहाँ पे कॉन्स्टेंट है, एंगुलर एक्सेलरेशन इज कॉन्स्टेंट्स, सो m1 r1 इंटू अल्फा, ये बन गया मेरा इक्वेशन नंबर वन। अब टॉर्क की क्या डेफिनेशन बनाई थी मैंने, टॉर्क की डेफिनेशन बनाई थी मैंने यहाँ पे पता है, दिस इज द परपेंडिकुलर डिस्टेंस r फ्रॉम द फिक्स एंड दिस इज द फोर्स, तो टॉर्क क्या था इन दोनों का प्रोडक्ट था, तो टॉर्क फॉर मास m1, टॉर्क फॉर मास m1 क्या टॉर्क आ जाएगा बच्चों, t1 इज इक्वल टू f1 इंटू r1, ये इसके लिए है। तो फिर f1 कितना लग रहा है इसके ऊपर, फोर्स इतना फोर्स लग रहा है, तो यहाँ पे पुट कीजिए वैल्यू, सो टॉर्क f1 की जगह आ गया m1 इंटू r1 इंटू अल्फा इंटू r1, तो क्या बना फिर, टॉर्क इज इक्वल टू m1 इंटू अल्फा इंटू आर वन स्क्वेयर्स, ये बन गया मेरा इक्वेशन नंबर टू, यस और नो, यस दिस इज माय इक्वेशन नंबर टू। इसको मैं यहाँ पे लिखता हूँ बाय द न्यूटन्स सेकंड लॉ, अब इधर देखिए बच्चों स्टूडेंट्स, ये हो गया कौन से के लिए, मास m1 के लिए। अब इसी तरह अपने बॉडी के अंदर कितने मास है, ऐसे अपने पास मास है n नंबर्स, तो हर जगह के लिए मैं इस इक्वेशन निकालूंगा किसका, फोर्स का, टॉर्क का, और ये रिलेशनशिप, क्योंकि हर बार लीनियर एक्सेलरेशन तो बदलेगा, क्यों बदलेगा, क्योंकि हर बार जो r1 की वैल्यू क्या हो रही है चेंज, तो r1 अगर बदलेगा तो एक्सेलरेशन क्या होगा, हर बार बदलेगा, एक्सेलरेशन हर बार बदलेगा तो फोर्स भी क्या होगा बच्चों, हर बार बदलेगा, और मास भी क्या हो रहा है, हर बार चेंज हो रहा है, सो ऑल द पैरामीटर विल बी चेंज एक्सपेक्ट व्हाट इज द एंगुलर एक्सेलरेशन, इट शुड बी कॉन्स्टेंट्स, ओके, ड्यूरिंग द रोटेशनल मोशन ऑफ अ बॉडी। सो सी हियर, फॉर मास टू, ओके, फॉर मास टू व्हाट इज द इक्वेशन, F2 is equal to M2 into A2, A2 क्या है अपने पास में अभी रिलेशन, दिस वन
आर टू इंटू अल्फा इसमें पुट कीजिए, एफ टू एम टू इंटू आर टू इंटू अल्फा ये मिल गया मुझे। ये मिलने के बाद में अभी टॉर्क जो एक्ट होगा मास एम टू पे, कितना टॉर्क एक्ट हो जाएगा, टी टू परपेंडिकुलर डिस्टेंस मल्टीप्लाइड बाय फोर्स मीन्स एफ टू इंटू आर टू, ये एफ टू इसमें पुट कीजिए, टॉर्क टी टू एम टू इंटू आर टू इंटू अल्फा इंटू आर टू। ओके सो दिस टाउ, इसको टाउ कहते हैं, टाउ कितना आ गया, ये एम टू आर टू स्क्वेयर इंटू अल्फा, ये बन गया इक्वेशन नंबर थ्री बच्चों, किसके लिए, मास एम टू के लिए। अब उसी तरह और मास एम थ्री, एम थ्री के लिए क्या आएगा बताइए, सेम एफ थ्री कितना फोर्स एक्ट हो रहा है इसके ऊपर, एफ थ्री फोर्स मतलब मास इंटू एक्सेलरेशन बाय द न्यूटन्स, एम थ्री इंटू ए थ्री, राइट, ए थ्री क्या हो जाएगा रिलेशनशिप, आर थ्री इंटू अल्फा पुट कीजिए, एफ थ्री एम थ्री इंटू आर थ्री इंटू अल्फा, तो इसके लिए टॉर्क क्या हो जाएगा बच्चों, मास थ्री के लिए टाउ टी थ्री एफ थ्री इंटू आर थ्री पुट कीजिए ये वैल्यू यहाँ पे, सो टॉर्क टी थ्री एम थ्री इंटू आर थ्री इंटू आर थ्री इंटू अल्फा, तो क्या मिला फिर फाइनल इक्वेशंस, एम थ्री अल्फा इंटू इंटू आर थ्री स्क्वेयर, दिस इज इक्वेशन नंबर व्हाट इज फोर, ये मैंने निकाला ये मास एम थ्री के लिए। तो इसी तरह फिर मास फॉर मास यमेन के लिए क्या इक्वेशन आ जाएगा, टी एन एम एन इंटू अल्फा मल्टीप्लाइड बाय व्हाट इज आर एन स्क्वेयर, इक्वेशन नंबर फाइव, ये अपने पास में आ गया बच्चों। अब ये पूरे के पूरे जो पार्टिकल्स है, ये पूरे के पूरे जो मास है, ऑल द मासेस आर लाइज ऑन अ सेम प्लेन ऑफ अ बॉडी, सेम प्लेन, इट इज द पार्ट ऑफ दिस होल बॉडी, सो दैट टाइम व्हाट इज वी कंसिडर मीन्स वी हैव टू सम अप ऑल द इक्वेशंस, मीन्स वी हैव टू मेक द समेशंस, वी हैव टू ऐड ऑल द मासेस, व्हाई, बिकॉज ऑल द पार्टिकल्स आर मास सिचुएटेड ऑन अ सेम प्लेन ऑफ अ बॉडी, सो देन व्हाट इज फॉर टोटल, फॉर टोटल टॉर्क विच इज acting on whole body, so what is we do here, we add all the equation, tau t1 plus tau t2 plus tau t3, so and tau n, so after adding all the equation boys and girls, what is t, this one m1 इंटू आर वन स्क्वेयर मल्टीप्लाइड बाय अल्फा प्लस यम टू इंटू आर टू स्क्वेयर अल्फा प्लस यम थ्री इंटू आर थ्री स्क्वेयर इंटू अल्फा प्लस एंड प्लस व्हाट इज यमिन आर एन स्क्वेयर इंटू अल्फा, सपोज दिस इक्वेशन नंबर सिक्स। अब बच्चों यहाँ पे कॉमन क्या है, यहाँ पे कॉमन है मेरे पास में अल्फा, तो अल्फा को मैंने निकाला बाहर, तो अल्फा को मैंने कॉमन निकाला, तो फिर ब्रैकेट में क्या बचा मेरे पास में, मेरे पास में बचा यम वन आर वन स्क्वेयर प्लस यम टू आर टू स्क्वेयर प्लस यम थ्री आर थ्री स्क्वेयर प्लस सो एंड सो व्हाट इज हियर यम एन आर एन स्क्वेयर। अब ये जो क्वांटिटी है जो ब्रैकेट में आ गई ये वाली, ये क्या है बच्चों, ये है मोमेंट ऑफ इनर्शिया,
इट इज़ अ सम ऑफ द मास ऑफ ईच पार्टिकल एंड स्क्वेयर ऑफ अ डिस्टेंस फ्रॉम द एक्सिस ऑफ रोटेशन दैट इज कॉल्ड एज मोमेंट ऑफ इनर्शिया. मीन्स ऑल दीज थिंग्स एम वन आर वन स्क्वेयर प्लस एम टू आर टू स्क्वेयर प्लस एम थ्री आर थ्री स्क्वेयर प्लस वो एंड वट इज एम एन आर एन स्क्वेयर. ये क्या बन जाएगा, आई इज इक्वल टू सम ऑफ आई इज टू वन टू द पावर एम एम आई आर आई स्क्वेयर. ये बन गया मोमेंट ऑफ इनर्शिया. मतलब ये इक्वेशन क्या मॉडिफाई हो गया फाइनली, फाइनली द मॉडिफाई द इक्वेशन वट इज द टॉर्क इज इक्वल टू वट इज दिस I into alpha. This is our final derivation. Torque is equal to I into alpha. So what is the SI unit? The SI unit is what is? Moment of inertia is what is? Kg meter square into alpha. So SI unit what is? It is SI unit is Newton per meters. Okay. Newton meters. Then another is dimensions. What is the dimension? L, M, T. Tell me the dimension. How determine dimension? This I and alpha. What is? I means what is? Mass and this. I show here. If you calculate the moment of inertia, what is the moment of inertia? Mass and this R1 square. Mass in terms of kg. R in terms of meter square. आ गया बच्चों. बराबर है. उसके बाद में अल्फा, अल्फा का क्या आएगा? रेडियन पर सेकंड स्क्वेयर्स. बराबर है, केजी मीटर स्क्वायर पर रेडियन पर सेकंड स्क्वायर. अल्फा रेट ऑफ चेंज ऑफ एंगुलर वेलोसिटी विद रिस्पेक्ट टाइम दैट इज बन द एंगुलर एक्सेलरेशन. तो ये आ गया रेडियन पर सेकंड स्क्वायर. केजी मीटर स्क्वायर तो क्या आएगा फिर बताइए मुझे. केजी कितना है? मास एक ही है, मतलब यम वन. उसके बाद में मीटर स्क्वायर कितने है? दो है. L2 आ गया लेंथ. उसके बाद में टाइम क्या है? सेकंड स्क्वायर है लेकिन नीचे है. जब ऊपर जाएगा तो क्या हो जाएगा? माइनस T आ गया, T माइनस टू. यह आ गया उसके डाइमेंशंस. दिस इज द SI यूनिट. ओके, एंड व्हाट इज द रिलेशन वी हैव? टॉर्क इज इक्वल टू I इंटू अल्फा. मीन्स टॉर्क इन टर्म्स ऑफ मोमेंट ऑफ इनर्शिया. ओके बॉयज, सो दिस इज द सिंपल एक्सप्लेनेशन अबाउट द टॉर्क इक्वेशंस. जब भी मैं इसके ऊपर फोर्स लगा रहा हूँ तो इसको कितना टॉर्क चाहिए घूमने के लिए? इसको टॉर्क चाहिए घूमने के लिए आई इंटू अल्फा. मतलब टॉर्क किस पे डिपेंड है? मोमेंट ऑफ इनर्शिया पे. टॉर्क किस पे डिपेंड है? एंगुलर एक्सेलरेशन पे. यस और नो? यस. सो इफ यू लाइक माई वीडियोज देन शेयर माई वीडियोज विथ योर टीचर्स विथ योर फ्रेंड्स. If you like my channels, so please subscribe my channel to press the bell icon buttons. Okay, so thank you very much.